क्या आप भी ऐसा सोचते हो कि किसी के याद करने पर हिचकी आती है? मैं आपको बता दूं, हिकअप यानी हिचकी आपके पेट में मौजूद डायफ्राम के अबनॉर्मल तरीके से कॉन्ट्रैक्ट यानी सिकुड़ने के कारण होती है। ये आपका डायफ्राम है और ये इस तरह से कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स होकर आपको सांस लेने में हेल्प करता है। डायफ्राम के साथ आपके वोकल कॉर्ड्स की एक ग्लॉटिस मसल भी खुलती है और बंद भी होती है। इन शॉर्ट, डायफ्राम, लंग्स और ग्लॉटिस मसल तालमेल के साथ काम करते हैं। लेकिन जब आप खाना जल्दी खाते हैं या अधिक मात्रा में कोल्ड ड्रिंक पीते हैं तो आपके डायफ्राम और ग्लॉटिक्स मसल का तालमेल बिगड़ जाता है, जिसके कारण आपका स्टमक फूल जाता है। स्टमक के फूल जाने के कारण आपके डायफ्राम को सही तरीके से रिलैक्स होने का टाइम नहीं मिलता। इसी वजह से हिकअप साउंड प्रोड्यूस होता है।